मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ आपने इससे पहले ऐसा कलाकार कभी नहीं देखा हो। दरअसल दोस्तों, आज इस लड़के की बहन एक स्कूल की पार्टी में जाने वाली होती, तभी इसकी छोटी बहन बोली मुझे एक नई सैंडल चाहिए, लेकिन पैसे नहीं होने की वजह से ये बंदा मना कर देता है सैंडल के लिए। ये सुनकर इसकी छोटी बहन बहुत ज्यादा रोने लगी और बोली मैं खाना पीना बंद कर दूंगा अगर सैंडल नहीं दिलाए। तभी ये लड़का बोला मत खा, कोई एहसान नहीं कर रही। और ये सुनकर इसकी छोटी बहन बहुत ज्यादा रोने लगी और सच में खाना पीना सब बंद कर, जिससे ये बंदा बहुत ज्यादा डर गया और बोला ठीक है तुम्हें नई सैंडल मिल जाएगी, लेकिन पैसे की समस्या की वजह से ये बंदा फैसला करता है ये खुद सैंडल घर पर ही बनाएगा। और लास्ट में एक ऐसी सैंडल बना दिया जिससे देखकर पार्टी में आए सभी लोग पार्टी छोड़कर भाग गए। और उसे देखने से पहले आप लोग सेलिब्रिटी लोग को भर भर के लाइक सब्सक्राइब करते हो, आज अपनी प्यारी माँ के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना। और जिसे माँ की ममता ही नहीं पता तो कृपया इस वीडियो से दूर ही रहे। लास्ट में देख सकते हैं दोस्तों इस बंदे ने कितनी मस्त सैंडल बनाकर तैयार कर दिया।